तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो लेट अस गाइस। तो देखिए मेरा ये पल्सर 180 है। तो आज के इस वीडियो में मैं दिखाने वाला हूँ कि मॉडिफिकेशन के बारे में कुछ। तो मॉडिफिकेशन तो बहुत सारा टाइप का होता है, क्योंकि बहुत सारा मॉडिफिकेशन होता है, लेकिन इस मॉडिफिकेशन में दिखाने वाला हूँ साइलेंसर का मॉडिफिकेशन, जो अपनी एग्जॉस्ट साइलेंसर को मैं अपने कैसे मैं मॉडिफिकेशन करके उसका साउंड चेंज कर सकता हूँ और उसका लुक भी चेंज कर सकता हूँ, साथ ही साथ उसका लुक भी चेंज हो जाएगा उसके। तो गाइस देखते रहिए मेरा इस चैनल को और मैं कैसे चेंज करता हूँ। तो पहले देख सकते हैं मेरा एग्जॉस्ट पुराना एग्जॉस्ट है, ये जो पल्सर से मुझे परचेस करने में मिली है उनसे। तो चेंज करने वाला हूँ कि नया एग्जॉस्ट लगाने वाला हूँ। कैसे खोलते हैं, कैसे चेंज करते हैं, वो पूरा मॉडिफिकेशन मैं आपको दिखाने वाला हूँ यहाँ पे इस वीडियो में। देखिए तो ये शॉर्ट साइलेंसर है मेरा, मैं साइलेंसर को बाद में पिक करके दिखा दूंगा पूरा। और पहले देख सकते हैं ये मेरा 2 नट लगा हुआ है, 2 नट यहाँ पे लगा हुआ, उसको खोलना पड़ेगा। इसलिए क्या क्या खोलना पड़ेगा, ये सब सारा मुझे टूल्स है, जो इंस्ट्रूमेंट टूल, इसके ज़रिए मुझे खोलने में बहुत आसानी होगा। तो इसके बारे में मैं पहले इसका पैनल को खोलना होगा मेरा पैनल। तो पैनल को खोल देते हैं अभी। तो खोल के उसके बाद इसके अंदर बैटरी यहाँ पे पैनल लगा हुआ होता है, उसको कवर करते हैं। तो उसके बाद दिखाऊंगा जैसे पीछे का सीट, रियर सीट को खोलना पड़ेगा। पल्सर का सिस्टम यही है। तो रियर सीट को खोलने के लिए हमें इसको केबल को प्रेस करना होगा। तो केबल को खींचने से ये हो जाएगा, मतलब ये खोल जाएगा। तो उसको प्रेस करके उसे खोलना होगा उसे। और उसके बाद देख सकते हैं कि यहाँ पे कुछ टूल्स वगैरह यहाँ पे है, पहले से यहाँ पे चिपका रहता है ये। और ये टूल्स मैं खोलने वाला हूँ अभी। क्या क्या टूल्स पल्सर के साथ मुझे मिला है ये, तो सीट के साथ पहले से अटैच हुआ मिलता है ये टूल्स। तो अभी मैं इसे ओपन कर दिया हूँ। यहाँ पे कुछ हेल्प मिलेगा यहाँ पे ये खोल के। तो ये मुझे पाना मिला है, ये कितना नंबर का पाना, करीब 15 नंबर का 15-16 का पाना है ये। तो स्क्रू ड्राइवर और दूसरा देखते हैं, स्क्रू ड्राइवर मिला है। और दूसरा क्या आता है तुम्हारा, ये भी पाना है, ये 12-13 का होगा। और बाकी ये आ गया। अच्छा सब कुछ आ गया। तो गाइस इसको मॉडिफिकेशन के बारे में कुछ अभी स्टार्ट करते हैं। अभी स्टार्ट करने वाला हूँ, तो अभी से खोलने वाला हूँ। पहले का जो अटैचमेंट है तो उसको खोलने वाला हूँ मैं अभी। तो गाइस देखते रहिए मेरे चैनल। तो अभी इसे कैसे खोलते हैं, तो पहले हमें ज़रूरी जो पाना है तो उसको मैं ले लेता हूँ। उसके बाद साइलेंसर पे जाके उसका साइलेंसर के पहले ऊपर जो अटैच हुआ होता है तो उसको खोलना होगा मुझे। जैसे कि ये देख रहे हो आप। तो इसे खोलना होगा ऊपर से। तो इसे खोल के पूरा खोलना होगा और ऊपर का देखते रहिए। तो इसे धीरे धीरे उस पाना से मिला के मैं खोल रहा हूँ। तो देखिए मॉडिफिकेशन बढ़िया होना चाहिए काफ़ी। तो ये खोल दिया मैंने, ये आधा खोल गया, ये खोल गया है मैंने पूरा। इसको एग्जॉस्ट इंस्टॉल करने में बहुत थोड़ा काम तो करना पड़ता है यहाँ पे। और गाइस मेरे वीडियो को अगर अच्छा लगे तो शेयर करना, लाइक करना ज़रूर मत भूलना कि। तो ये निकल गया है, तो देख सकते हैं ये निकल गया है। तो अभी सामने वाला को खींच के खोलना होगा। सामने वाला ये लग गया सामने। इंजन के साथ फिटिंग हुआ रहता है। तो ये 2 पाना है, तो उसके ज़रिए आपको मैचिंग करके ये खोलना पड़ेगा। इसे खोल के ये मैंने खोल दिया है। तो इसे खोल के दूसरा वाला लगाना होगा। जैसे कि मेरा जो ब्रांड का एग्जॉस्ट है उसको लगाने के लिए सेम डायमीटर के सामने होना चाहिए, सेम फिटिंग होना चाहिए, क्योंकि तगड़े से फिटिंग होना चाहिए। क्योंकि वहाँ से अगर अच्छे से फिटिंग नहीं हुआ तो वहाँ से हवा ये तुम्हारा स्मोक भी आ सकते हैं। जैसे कि फिटिंग नहीं हुआ तो वहाँ से धुआं भी आ सकता है और कुछ कंबशन का कुछ प्रॉब्लम भी आ सकता है बाद में बाइक में। तो इसीलिए फिटिंग होना उसके ज़रूरी है बहुत। तो ये रहा, खोल दिया मैंने। और अभी चलते हैं दूसरे साइलेंसर को दिखा देते हैं, उसके बाद फिटिंग करने के लिए लेके चलते हैं। ये एक्रोपोविक एक्सिस्ट है। तो इसे वेल्डिंग किया है, इसे कटिंग किया है बहुत, या अच्छे से कटिंग करके और दूसरे साइलेंसर के साथ
साथ जो फिटिंग है उसका एग्जॉस्ट पाइप के साथ, तो देख सकते हैं आप। तो इसे लगाने वाला हूँ बाइक पे। ये रहा पहले का एग्जॉस्ट, ये खोल दिया पहले का एग्जॉस्ट, और अभी नया वो फिटिंग करने वाला हूँ। ये एक्रोपोविक एग्जॉस्ट फिटिंग करने के लिए जा रहा हूँ। तो गाइस देखते रहिए कैसे फिटिंग होने है, और उसका साउंड भी मैं सुना के जरूर दूँगा। और ये अगर आप डिस्क्रिप्शन से मैं लिंक दे दूँगा, अगर इसे परचेस करना चाहते हो तो मैंने ईबे से खरीदा है ये एग्जॉस्ट, काफ़ी दामदार साउंड निकल रहा है। तो ये रहा मैंने फिटिंग कर दिया है। तो अभी देख सकते हैं कितना बढ़िया से लुक आ रहा है इसमें। साउंड भी मैं नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा, तो इसी तरह मेरे वीडियो को देखते रहिए। तो इसका साउंड मैं डालूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो आप देखिए, तो ये मॉडिफिकेशन काफ़ी हो गए हैं। तो इसको बाहर निकलना है, अभी रास्ते पे निकलना है उसके बाद साउंड को। उसके बाद अभी स्टार्ट भी करता हूँ, तो स्टार्ट का वीडियो भी आ जाएगा यहाँ पर। तो ऐसे एक उसके साथ स्टार्ट का वीडियो आप लोग एंजॉय फुल करने का देखते रहिए। इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो लेट अस गाइस। तो देखिए मेरा ये पल्सर 180 है। तो आज के इस वीडियो में मैं